तो यह ट्रैक्टर हमें सड़क में लावारिस मिली है। तो सड़क में यह ट्रैक्टर थी तो इसे कुछ वहाँ से लोग ले ना जाएं, इस वजह से हम लोग गांव की तरफ ले आए हुए हैं। और जिन किन्हीं भाई का है यह ट्रैक्टर, आप लोग यहाँ से ले जाएं और इसकी ट्रॉली उधर मौजूद है। और यहाँ पे हम लोग सुरक्षित इसे रखे हुए हैं। अगर जिन किन्हीं भाइयों का यह ट्रैक्टर है वो यहाँ से ले जाएं। और यहाँ पे हम लोग देख रेख कर दिए हैं, उसके लिए आपको 1000 रुपया देकर यहाँ से गाड़ी को ले जाना होगा, अन्यथा आप पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। तो जिन किन्हीं भाइयों का है यह ट्रैक्टर, आप तुरंत यहाँ से ले जाएं।